question is, when did the poet see the daffodils? The poet saw the daffodils when he was moving about aimlessly. So it is written that ଯେତେବେଳେ ସେ poet କିଛି ଲକ୍ଷ୍ୟ ନ ରଖି ବୁଲୁଥିଲେ ସେତେବେଳେ ସେ daffodils ଦେଖିଲେ ଦେଖିବା ପାଇଁ ପାଇଲେ. Where did the poet see the daffodils? ସେ daffodils को କୋଉଠି ଦେଖିଲେ? The poet saw the daffodils under the trees and beneath the lake. ସିଏ ଗଛ ତଳେ ଆଉ ମାନେ ଲେକ୍ର ସାଇଡ଼୍ରେ ଡାଫୋଡିଲ୍ସକୁ ଦେଖିବା ପାଇଁ ପାଇଲେ. ତାପରେ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ହେଉଛି filling the blanks. The poet was wandering in the English countryside. He saw thousands of golden daffodils fluttering and dancing beneath the trees and beside the lake. The daffodils appeared to be dancing in the strong breeze. Next question is, what does the poet compares the daffodils with? Poet daffodils को कहाँ से तो compare करथिले? The poet compares the daffodils with the stars on the Milky Way. तो poet कहथिले कि daffodils गुराक Milky Way galaxy रे stars भलिया देखा जाउछंती. What resemblance does he find between the stars and the daffodils? Stars और daffodils भितर से कौन similarity पाइथिले? The resemblance the poet finds between the stars and the daffodils is one of countlessness, continuous and shining. तो से कौन पाइथिले? से पाइथिले कि जेंती stars गुराक continuous आउ शाइन करती सब बेले से माने काउंटलेस सेंती सी भी जो डैफोडिल्स गुराक देखी से ताकू भी काउंट करि पार नथिले से माने भी बहुत सारा थिले कंटिन्यूस थिले शाइनिंग थिले सेइतपई से स्टार्स को आउ डैफोडिल्स को समान भाव में गोटे सिमिलारिटी देइछन्ते सेइतपई से स्टार्स और डैफोडिल्स को सेम कहउथिले. नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट डज द पोएट सेज अबाउट द नंबर ऑफ फ्लावर्स? तो सी फ्लावर्स विषय कौन कहूले पोएट? द पोएट सेज दैट ही सॉ 10,000 फ्लावर्स एट अ ग्लांस. तो पोएट कौन कहले? पोएट कहले कि सी एट वंस थरे 10,000 फ्लावर्स देखी नेले. एट अ ग्लांस माने थरे से फ्लावर्स को ऊपर को तांको नजर गला आउ से एका थरे के 10,000टा फूल देखी नेले डैफोडिल्स रो. वेयर वेयर द फ्लावर्स? से फ्लावर्स गुरा कोठी थिले? द फ्लावर्स वेयर बिसाइड द लेक एंड बीनीथ द ट्रीज. तो गोटे लेक्र साइड्रे थिले से फूल गुराक आ गछ तले थिले. विच ऑफ द टू डांस्ड मेनी स्प्राइटली, द वेव्स और द डैफोडिल्स? किए सबुठू बेस्ट स्प्राइटफुली सोलफुली डांस करथिले? वेव्स गुरा डांस करथिले ना डैफोडिल्स डांस करथिले? आंसर होची द डैफोडिल्स डांस मोर स्प्राइटली, मोर जॉयफुली एंड मोर सोलफुली. नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ डज द पोएट फील्स व्हाइल लुकिंग एट द डैफोडिल्स? जेतबले पोएट डैफोडिल्स आड़ को देखिले से तांको केमितिया फील आसुथिला, तांको केमितिया लागुथिला? While looking at the daffodils, the poet happiness knows no bounds. The sight is a gay inspiration for him. तो कौन से डैफोडिल्स को देखिला माने तांकर माइंड काम हो जाउथला, तांको हैप्पीनेस रो किछि ठिकाना ही रहउ नथिला, से बहुत खुशी हो जाउथले आउ से साइट माने से दृश्य तांको बहुत इंस्पिरेशन दउथला, से बहुत खुशी हो जाउथला. गे माने जॉय. What happens to the poet when he lies on his couch? तो सी जो काउच माने गदी उपरे गड़ी पड़न तांको कौन लगे, कौन हुए तांकर? When he lies in his couch in a thoughtful or thoughtless mood. Thoughtful mood होची pensive और thoughtless mood होची means so without thinking anything, vacant mood. The lively picture of sprightly dancing daffodils flashes upon the inward eyes and fills his entire being with joy. तो कौन हुए जेतबले से गदी ऊपर गड़ी पड़ती आउ आखि बंद कर दियंती तांको से डैफोडिल्स रो जो डांसिंग पिक्चरटा तांको मुंड को आसे जोटा तांको बहुत कामनेस, बहुत पीस आउ जॉय दिए. मेंशन द टू मूड्स ऑफ द पोएम. तो दीटा मूड कौन पोएम रो? The two moods of the poem are vacant. Vacant means mu कहथली thoughtful mood and vacant means thoughtless mood and pensive means thoughtful mood. Mention the two moods of the poem. The two moods of the poet are vacant.
तो पोएट्र मूड कौन था फर्स्ट हूँ वैकेंट जो थे किसी थॉट नहीं नो थॉट्स एंड द पेंसिव मूड जोटा थॉटफुल मूड फिल्ड विथ ऑल केओस तापरे what does the poet feels when he remembers the sight of the daffodils से केंती फील करन जतबेले से दृश्यटा को मुंडरे भाबी नियंती डैफोडिल्स रो when he remembers the sight of the daffodils it fills his entire being with joy तांको पूरा मन आ देह पूरा जॉय माने खुशी रे भर्ती हो जाए his heart begins to dance with the flowers. In short, the sight of the daffodils proves to be a source not only of immediate pleasure but also long lasting joy. तो कौन जेतबेले से पोएट मनरे भाबी नियंती डैफोडिल्स रो इमेज जो डांसिंग इमेज सी जहाँ देखी थिले सी तांकर माइंड को इंटेंस प्लेजर दिएनी हेले लॉन्ग लास्टिंग जॉय भी दिए लॉन्ग लास्टिंग जॉय केमती दिए ना जेतबेले से आखि बंद करी काउच मान निज सोफा हो बेड हो जो से आराम करती से भी गड़ी गले तांको से डांसिंग डैफोडिल्स रो इमेज खुशी दिए व्हाट डज द पोएट राइट in the poem beside or of the lake the poet writes the poem of the lake you find a rhyme scheme in the poem the rhyming scheme of the first stanza is a a cloud or crowd b hills and daffodils ending stanza with a rhyming couplet c trees and breeze is the rhyme scheme similar in other three stanzas or do you find any variation तो आंसर कौन हम आर किसी वेरिएशन देखा जाउची कि आगु को आस्थुवा रिदम्स रे ना द राइम स्कीम्स इन अदर थ्री स्टैंजाज इज सिमिलर आगु को आस्थुवा जो स्टैंजाज मानंगरे भी राइमिंग स्कीमटा सिमिलर ही रही ए बी तापरे हाउ मेनी टाइम्स इज द वर्ड डांस repeated in the poem in which lines does it show the happiness and liveliness of the flowers तो आमको ये कौन पचरा आमको ये पचरा वर्ड डांसटा केते थर रिपीट हो गोटे पोएम रे आउ हैप्पीनेस और लाइवलीनेस ऑफ द फ्लावर आमे से फ्लावर हैप्पीनेस और लाइवलीनेस टाको को माने को पोएटिक सेंटेंस रे आमे पाउछु द वर्ड डांस इज रिपीटेड 4 टाइम्स इन दिस पोएम तो डांसटा 4 थर रिपीट हो पोएम रे द लाइन टॉसिंग their head in sprightly dance shows the happiness and liveliness of the flower तो जेतबेले पोएट लिखिले टॉसिंग देयर हेड इन स्प्राइटली डांस ता माने कोन से जो डैफोडिल फ्लावर गुराक निज हेड को टॉसिंग माने कोन एपड़ सेपड़ मूव करूथिले इन अ स्प्राइटली डांस गोटे वे रे डांस करके एपड़ सेपड़ तांग हेड को मूव करूथिले तो सेठू आमे जानि पाइलु कि से गछ गुराक भी हैप्पी अछंती और लाइवली अछंती In which lines does it create a sense of humor relationship between the daffodils and the wave? The line "wave beside them danced" creates a sense of harmonious relationship between the daffodils and the waves. तो daffodils और wave भितरे harmonious relationship को sentence prove करूची ना the wave beside them dance होची से line जे prove करूची harmonious relationship between the daffodils and the waves. 17 number question होची in which line does the harmonious relationship includes the poet himself? So को line रे poem रो को line रे गोटे harmonious relationship रे poet भी नीचे included अछंती. Now the line is in such a jocund company establishes the harmonious relationship in which the poet is also included. Figure of speech do you find in the poem? We find the figure of speech such as metaphor and simile in the poem. तो metaphor और simile होची से दीटा figure of speech जोड़ा हमें प्राय पोएम रे हमें देखिया पे पाउछु 3 नंबर क्वेश्चन कौन लिखा है जी Simile is a figure of speech that makes an explicit comparison between two unlike things by using like, as, etc. For example, in I wander lonely as a cloud. तो कौन सिमिली गोटे कौन सिमिली इज अ फिगर ऑफ स्पीच तो फिगर ऑफ स्पीच को बढ़िया फिगर ऑफ स्पीच सिमिली
ना जितेबाला गोटे सेंटेंस रे कंपैरिजन हुए आ कंपैरिजन करा जिबा समय रे आमे दीटा वर्ड यूज करूँ कौ दीटा वर्ड ना एज आउ लाइक को जितेबाला आमे कंपैरिजन कला बेले गोटे सेंटेंस रे यूज करूँ से सेंटेंस को आमे सिमिली कहूँ जेंति कि गोटे एग्जांपल होची आई वंडर लोनली एज अ क्लाउड ए सेंटेंस रे कौन करा हेची एज यूज करा हेची जो एज पई कि आमे जानि परचु एटी पोएट्र लोनलीनेस को कंपेयर करा जाउची लोनलीनेस ऑफ द क्लाउड सहित पोएट्र एकुटियापण को कंपेयर करा जाउची एकुटियापण क्लाउड रो जेतेबेले क्लाउडटा स्काय रे भासुची सेतेबेले सेही समय सेही जिनसटा को पोएट्र लोनलीनेस सहित कंपेयर करा जाइची हैला सो as the loneliness of the poet resembles the loneliness of the cloud that is floating high in the sky, the figure of speech uses simile. What other example of simile do you find in the poem? तो आउ को simile आमे पाई परछु poem रू हाँ आउ गोटे अच्छी जार आंसर होची continues as the stars that shine. तो continue as the stars that shine जोटी लेखा है सेटा गोटे simile हबो कहीं हम कहीं ना सेठी एज यूज कराई सेंटेंस रे आउ सेठी गोटे कंपैरिजन हेची को कंपैरिजन ना डैफोडिल्स को पोएट कंपेयर करचंती स्टार दैट इज प्रेजेंट इन द मिल्की वे गैलेक्सी तो मेटाफोर कौन ना मेटाफोर होची गोटे फिगर ऑफ स्पीच दैट मेक्स कंपैरिजन गोटे कंपैरिजन कराए को कहा मध्य रे कंपैरिजन करेबो ना अनलाइक थिंग्स मध्य रे So it is a figure of speech that makes an implicit comparison between two unlike things. In the sentence, what wealth the show to me had bought. The poet poet imagines that happiness brought to him by the beautiful scene of the flowers as wealth. Does he use metaphor here? कौन सी एठी metaphor use करचंदी देखो पोएट कौन करचंदी एठी सी गोटे फ्लावर इमेज को वेल्थ सहित कंपेयर करचंती तो जोटा अनलाइक थिंग्स वेल्थ आउ गोटे विजन ऑफ फ्लावर दीटा बहुत डिफरेंस कैरी करती है तो येस सी एठी ता आंसर हम येस सी एठी मेटाफोर यूज करचंती नेक्स्ट क्वेश्चन 10,000 saw I at a glance it is an exaggeration will you call it hyperbole तो आर आंसर कौन हम येस इट इज एन एक्साजरेशन वी कॉल इट हाइपरबोले तो हाइपरबोले क्या कहते ना गोटे जिनस को बढ़ई चुढ़ई जितेबाला जड़े कहे ताकू हाइपरबोले कहते जमती कि 10,000 saw I at a glance कौन गोटे मनीष पक्षर यहाँ संभव कि थरे गोटे देखारे से गणिदेव कि 10,000 डैफोडिल्स अच्छा ना इट इज़ नॉट क्वाइट पॉसिबल फॉर एवरी ह्यूमन और नॉट human also it is not possible at all तो एटा गोटे hyperbole what figure of speech does the poet use in this stretched in never ending line तो poet जेतबेले कहिसंती that daffodils are stretched in a never ending line से कौन को figure of speech does the poet uses in this stretched in the never ending line तो never ending line रे जो daffodils माने stretch हेइचंती जोटा को poet कहिचंती से को poetic device use करचंती the poet uses hyperbole when he says they stretched in a never ending line तो hyperbole माने कौन मु जेंती आगुरु कहिथिली hyperbole माने होची बढ़ई चुढ़ई गोटे जिंस को कहबा तो ये पोएट कौन करचन ना पोएट कहिचंती दे स्ट्रेच इन अ नेवर एंडिंग लाइन तो नेवर एंडिंग लाइन माने कौन गोटे लाइन जोटा केबे भी सरुनी केबे भी सरू नाही तो एटा कौन पॉसिबल कोठी ना कोठी तो गोटे लाइन सरथिबो कि डैफोडिल्स कोठी ना कोठी तो ग्रोथ हबा बंद हो जाइथिबो से फील्ड रे तो से न देखिकी गोटे पोएटिक डिवाइस यूज करछन दे आर स्ट्रेच्ड इन अ नेवर एंडिंग लाइन इस्टा एमसीक्यू क्वेश्चन अछि यू मे टेक स्क्रीनशॉट ऑफ दिस ऑल क्वेश्चंस आउ जदि एनीथिंग रिगार्डिंग डाउट एमसीक्यू रिगार्डिंग किछि डाउट जदि अछि यू मे कमेंट और सिंपली मैसेज टू माय व्हाट्सएप